of your love. ये 2015 मॉडल है KTM RC 390 का। इसके अंदर एक्साइल के एग्जॉस्ट लगे हुए हैं, दिखाता हूँ आपको। इसकी साउंड सुनाता हूँ कैसी है। ऑन करना, धीरे धीरे रहता, धीरे धीरे। Hello guys, right now I'm in Wrangler store at Connaught Place, न्यू दिल्ली। और यहाँ पर मैं इसलिए आया हूँ क्योंकि आपको पता ही होगा ट्रू वंडर का एक कॉन्टेस्ट शुरू किया रैंगलर ने, और उसमें पूरे इंडिया से टॉप 25 जो टॉप ट्रैवलर्स सिलेक्ट किए उन्होंने, उनको यहाँ पर बुला के थोड़ा सा फ्लैग ऑफ, आज फ्लैग ऑफ डे है तो आज फ्लैग ऑफ होना है। और पहले मैं ये भी बता दूं कि मैं भी एक टॉप 25 में से ही हूँ। ऑल ओवर इंडिया मुझे भी सिलेक्ट किया गया है और रैंगलर अब हमें 5 दिन के लिए फुल स्पॉन्सरशिप राइड स्पॉन्सर करके दे रहा है। रैंगलर के स्टोर पे इतनी सारी भीड़ है क्योंकि ऑब्वियसली एक तो फ्लैग ऑफ डे है, सब एक दूसरे को ग्रीट करने आए हैं और टाटा बाय बाय बोलने आए हैं एक्चुअली। सो यू कैन सी गाइस, रैंगलर के स्टोर में कितना इस समय पैर रखने की थोड़ी देर पहले तो जगह भी नहीं थी अंदर, और अब जाके थोड़ा सा क्राउड थोड़ा सा कम हुआ है। और आपको ट्रू वंडर के बारे में नहीं पता कुछ भी तो गूगल पे जाइए और ट्रू वंडर 2017 सर्च कर लीजिएगा, आपको सब पता लग जाएगा ये कॉन्टेस्ट क्या है। और ये हर साल लेके आती है रैंगलर। तो इन फ्यूचर अगर आपको भी जानना है ये क्या है और क्या प्रोसेस है तो प्लीज गूगल पे एक बार जाके सर्च जरूर करना, ट्रू वंडर 2017। और बाकी जो मुझे अभी गुडीज मिलेंगे जैसे टी शर्ट, जीन्स, जो भी है वो मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ मुझे क्या क्या मिला है। सॉरी गाइस, आगे का वीडियो आपको वहाँ नहीं दिखा पाया क्योंकि इतना क्राउड था कि वीडियो बनाने का बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला। पर मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं वहाँ से मुझे क्या क्या मिला, दिखाता हूँ आपको। सो गाइस, रैंगलर के गुडीज मिले हैं मुझे, और मुझे मिला है एक तो ये रैंगलर की एक जीन्स मिली है, और एक ये जीन्स मिली है रैंगलर की, 2 जीन्स हो गई। और एक्चुअली मैं टी शर्ट्स लेना चाहता था उनसे, बट टी शर्ट का स्टॉक सारा ख़त्म हो चुका था क्योंकि आज इतना क्राउड था कि सारा टी शर्ट्स आउट ऑफ स्टॉक हो चुका था, क्योंकि आज फ्लैग ऑफ डे भी था और क्राउड बहुत आया हुआ था सबको मिलने के लिए। तो ये मुझे वहाँ से गुडीज मिले, और अभी टाइम हो रखा है 8:15 बज चुके हैं, और मुझे सुबह जाना है, 4 बजे निकलना है यहाँ से। और मैं अपने 5 से 6 दिन की राइड के ऊपर जा रहा हूँ और सोलो जा रहा हूँ। और गाइड, मुझे आपका सपोर्ट चाहिए। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप मुझे वोट कीजिएगा। ये है क्या मैं आपको बता दूँ, इसमें जो सबसे ज़्यादा टॉप मोस्ट वोटेड जो भी होगा हम 25 में से, उनको फर्स्ट प्राइज़ मिलेगा ट्रिप टू ऑस्ट्रेलिया, दूसरे को मिलेगा ट्रिप टू बाली, और तीसरे को मिलेगा ट्रिप टू सिक्किम। तो हम ये राइड करेंगे। हमें चैलेंजेस मिले हुए हैं कुछ, और हमें चैलेंजेस को देखते हुए फ़ोटोज़ क्लिक करनी है और वीडियोस बनानी है और अपलोड करना है। 30 मई से पहले अगर वीडियोस देख रहे हैं, मेरा ये वाला वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ जितना हो सके मेरे लिए वोट कीजिएगा। अगर आप 30 मई के बाद देख रहे हैं तो प्लीज़ वोट मत कीजिएगा, क्योंकि वोटिंग लाइन मुझे लगता है जहाँ तक वो ख़त्म हो चुकी है, बंद हो चुकी होंगी। तो गाइज़, मैं आपको बाकी 5 दिन दिखाता रहूँगा राइड के ऊपर, सारे ब्लॉग्स बनाऊँगा, आपको दिखाऊँगा। 5 दिन में 5 सिटीज़ घुमाऊँगा आपको मैं। तो वो भी सरप्राइज़ है, मैं कहाँ जाना चाहता हूँ और मैं कहाँ जा रहा हूँ वो सरप्राइज़ है। तो आपको फर्स्ट डे की एक वीडियो, सेकंड डे की दूसरी वीडियो, थर्ड डे की थर्ड वीडियो, ऐसे मैं 5 दिन 6 दिन की आपको वीडियोस दिखाऊंगा अपनी। और अगर आप मेरे लिए वोट करेंगे तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में थम्स अप दे देना, या फिर लिख देना एटलीस्ट कि वोटेड फॉर यू।
सो दैट मुझे पता लग जाए कि किसने मेरे लिए वोट किया, और मैं उन्हें एटलीस्ट मैसेज करके उनको एटलीस्ट थैंक यू बोल सकूँ। सो गाइस, अभी के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं सिटी घुमाता हूँ दूसरी। चलो बाय, टेक केयर गाइस एंड सपोर्ट मी।